This is the course 3 book of English literature. Lesson number 5, Unit 2. Today I am going to explain the new poem of your book. This is the lesson 5 of Unit 2 poem. How the little kite learned to fly. Read how the little kite is scared to do something it has never done before. Notice how the big kite asks it only to try. कैसे नन्हा पतंग उड़ना सीखा। Read how the little kite is scared to do something it has never done before. पढ़िए कि किस तरह से नन्हा पतंग जो रहता है वो डरा हुआ रहता है। टू डू समथिंग यानी कुछ करने के लिए, आज से पहले उसने ऐसा कभी नहीं किया हो, उस काम को करने के लिए वो डरा हुआ है। और ध्यान दीजिए कि किस तरह से बड़ा पतंग जो रहता है वो यही चाहता है कि जो लिटिल काइट है वो क्या करे, कोशिश करते रहे, सिर्फ वो कोशिश करे। I never can do it, the little kite said. As he looked at the others high over his head, I know I should fall if I tried to fly. Try, said the big kite, only try. I never can do it, the little kite said. जो छोटा पतंग रहता है उसने कहा आई नेवर कैन डू इट, मैं कभी भी ये नहीं कर सकता। नेवर मिस होता है कभी नहीं। लिटिल मिस हाउ द लिटिल काइट यानी लिटिल मिस होता है छोटा, लर्न में सीखना या सीखा है, ये वर्ब टू है लर्न का। लर्न मिस होता है सीखा, फ्लाई, फ्लाई मिस होता है उड़ना। किस तरह से छोटा पतंग उड़ना सीखा। स्केर्ड, स्केर्ड मिस होता है डरा हुआ। नोटिस में ध्यान देना। आस्क मिस होता है चाहना। ट्राई मिस होता है कोशिश करना। आई नेवर कैन डू इट, द लिटिल काइट सेड, मैं ये कभी नहीं कर सकता, छोटे पतंग ने कहा। एज ही लुक एट द अदर्स हाई ओवर हिज हेड, जैसा कि उसने देखा कि अदर्स हाई यानी कि दूसरे जो पतंग है उसके सर के ऊपर से क्या कर रहे हैं, उड़ रहे हैं। वो देखकर उसने कहा कि मैं ये कभी नहीं कर सकता, ये लोग जिस तरह से उड़ रहे हैं मैं तो इस तरह से उड़ नहीं सकता। एज, एज मिस होता है जैसा। लुक मिस देखा। ओवर मिस होता है ऊपर। हाई यानी कि ऊंचा। As he looked at the others high over his head, I know I should fall if I tried to fly. मैं जानता हूँ मुझे पता है कि अगर मैं कोशिश किया उड़ने का तो मैं क्या हो जाऊँगा, मैं गिर जाऊँगा। इफ़ आई ट्राई टू फ्लाई, आई नो आई शुड फॉल इफ़ आई ट्राई टू फ्लाई, मैं अगर उड़ने की कोशिश करूँगा तो मैं गिर जाऊँगा। फॉल, फॉल मिस होता है गिरना।
Try, said the big kite. Only try. बड़ा वाला जो पतंग है वो कह रहा है कि कोशिश करो, सिर्फ तुम कोशिश करो। यहाँ पे दो पिक्चर्स है, एक बिग काइट और एक है लिटिल काइट। ये बिग काइट जो है वो ये चाहता है कि ये जो लिटिल काइट है वो कोशिश करे उड़ने का। ट्राई में से होता है कोशिश करना। और आई फियर यू नेवर विल लर्न एट ऑल। बिग काइट जो कहता है कि तुमको क्या करना चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए उड़ने का। कोशिश करो, सिर्फ तुम कोशिश ही करो। और या फिर मैं डरता हूँ कि तुम इस डर से, मैं डरता हूँ कि तुम कभी भी नहीं सीख पाओगे। और आई फियर यू नेवर विल लर्न एट ऑल। मैं डरता हूँ कि तुम उड़ना कभी नहीं सीख पाओगे, क्योंकि तुम कोशिश करने से डरते हो। तुम्हें ये लगता है कि तुम अगर कोशिश करोगे तो तुम गिर जाओगे। मुझे इस बात का डर है कि तुम कभी भी उड़ना सीख नहीं पाओगे। फियर, फियर में से होता है डर। लर्न यानी कि सीखना। बट द लिटिल काइट सेड, आई एम अफ्रेड आई विल फॉल। लेकिन छोटे पतंग ने कहा कि मैं डरा हुआ हूँ कि मैं गिर जाऊँगा। बट द लिटिल काइट सेड, लेकिन छोटे पतंग ने कहा अफ्रेड, अफ्रेड में से होता है डरा हुआ। फॉल यानी कि गिरना। द बिग काइट नोडेड, वेल गुड बाय। नोडेड, वो जो बड़ा पतंग रहता है वो सर हिलाया और कहने लगा कि अच्छा ठीक है, फिर अलविदा, मैं जा रहा हूँ, बाय। नोडेड में से होता है सर हिलाया। गुड बाय यानी कि अलविदा। आई एम ऑफ, I am off, and he rose toward the tranquil sky. I am off, and he rose toward the tranquil sky. और वो कह रहा मैं जा रहा हूँ, और वो ये कहते हुए ट्रैंक्विल स्काई यानी कि। But the little kite said, I am afraid I will fall. The big kite nodded, well, goodbye. I'm off, and he rose toward the tranquil sky. उसने कहा कि मुझे डर है कि तुम कभी भी सीख नहीं पाओगे। लेकिन छोटा जो काइट है वो फिर से कहता है कि मुझे डर है, मैं गिर जाऊंगा। But the little kite said, I'm afraid I will fall. जो बड़ा पतंग रहता है वो सर हिलाता है, कहता है अच्छा ठीक है, मैं जा रहा हूँ। आई एम ऑफ, मैं नहीं हूँ। एंड ही रोज टूवर्ड द ट्रैंक्विल स्काई, और ये बात वो कहने के बाद वो क्या होता है, वो चुपचाप खामोश से आसमान में वो ऊपर उठने लगता है। चढ़ने लगता है। Then the little kite's paper is tied at the side, and trembling he shook himself free for flight, first willing and frightened, then braver ground. Up, up, he rose through the air alone, till the big kite looking down could see the little one rising steadily. Then the little kite's paper
Then the little kite's paper stayed at the side, and trembling he shook himself free for flight. फिर तब क्या होता है, जो छोटा पतंग रहता है उसका पेपर जो रहता है वो हिलते हुए दिखाई देता है। एंड ट्रिम्बलिंग यानी कि वो कांपने लगता है डर से, और कांपते हुए वो खुद को हिलाता है उड़ने के लिए, खुद को तैयार करता है उड़ने के लिए। फर्स्ट विलिंग एंड फ्राइटेन देन ब्रेवर ग्रोन। विलिंग का मतलब होता है घुमावदार। पहले वो घूमता है फिर वो डरा हुआ होता है। देन ब्रेवर ग्रोन, और बहादुरी से वो फिर से ऊपर उठता है। स्ट्रीट का मतलब होता है हिलना। साइट यानी कि दिखाई देना। ट्रेम्बलिंग में होता है कांपना। शूक में हिला दिया। हिमसेल्फ खुद को। विलिंग यानी कि घुमा देना। फ्राइटेन में होता है डरा हुआ। विलिंग यानी कि घुमावदार। फ्राइटेन में होता है डरा हुआ। ब्रेवर यानी कि बहादुर। ग्रोन में होता है आगे बढ़ना। Up he rose through the air alone, till the big kite looking down could see the little one rising steadily. Up he rose through the air alone. ऊपर उड़ता है हवा में अकेले। वो जो लिटिल काइट रहता है वो जो पहली उड़ान भरने के लिए अपने आप को तैयार करता है, और वो धीरे और ऊपर उड़ते रहता है पूरे हवा में अकेले। टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुड सी, तब तक वो ऊपर उठने की कोशिश करता है जब तक कि वो बड़ा जो पतंग रहता है उसको नीचे देख ना ले। द लिटिल वन राइजिंग स्टीडली, और वो जो छोटा नन्हा पतंग रहता है वो धीरे धीरे वो क्या करने लगता है। द लिटिल वन राइजिंग स्टीडली, और वो तेजी के साथ ऊपर उठने लगता है, बढ़ने लगता है। अलोन में होता है अकेले। लुकिंग डाउन यानी कि नीचे देखना। टिल में होता है तक। रोज जो है राइस का वर्ब फॉर्म है। रोज में होता है चरना। थ्रो में होता है मे। थ्रो का बहुत सारा मीनिंग होता है। मे से या तो फिर पर। स्टीडली तेजी से। एक बार फिर से इस पोएम को पढ़ लेते हैं। हाउ द लिटिल काइट लर्न टू फ्लाई, किस तरह से छोटा पतंग उड़ना सीखा। I never can do it, the little kite said, as he looked at the others high over his head. I know I should fall if I tried to fly. Try, said the big kite, only try.
Or, I fear you never will learn at all. But the little kite said, I am afraid I will fall. The big kite nodded. Ah, well, goodbye. I am off. And he rose toward the tranquil sky. Tranquil मीन्स होता है चुपचाप, शांत या खामोश. Then the little kite's paper stayed at the side, and trembling he shook himself for flight. First willing and frightened, then braver grown, up he rose through the air alone, till the big kite looking down could see the little one rising steadily.